हाईवे पे फुल हाहाकार। कितने दिनों बाद निकले हम लोग आज राइड पे सब। फुल पावर भगा रहा है भाई, फुल पावर भगा रहा है। मेरा अभी मौसम नहीं बना है भगाने का, मैं आराम से चलूंगा। A few moments later. चलो क्या मस्त तगड़ा वाला मौसम है। खतरनाक पावर है भाई। बादल देखो क्या तगड़े वाले हैं भाई, बारिश हो जाएगी आज लग रहा है। अरे उधर ही से वो ब्रिज से अपन नीचे ले लेते, उधर से निकाल लेते हैं। भाई का चैनल चेकआउट जरूर करना, ब्लॉग और मिशन है। क्या कितना स्केयर हो गई यार लड़कियां। वो आगे वाला ब्रिज के नीचे से लेते हैं।
पटाखे, बारिश, पानी, पानी में बच के भाई, पानी में बच के, पानी में नो, हाँ इला भगत कीचड़ आया मेरे ऊपर, पानी में नो मस्ती। फुल फाटक ओपन हो गया भाई, फुल फाटक ओपन हो गया, वो पूरा पोस्ट ऑफिस दिख गया। खतरनाक एक भाई, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। आज अभी हम लोग दहीसर पहुंच गए हैं, तो फिर से पानी है, सूखे के बाद पानी मतलब डेंजर, और इधर हो जाओ संभाल के। सो यार आज मज़ा आ गया, मस्त अच्छा खासा वीकेंड था हमारा संडे का, जो एकदम लाइक धुआंधार सा हो गया। सो I hope you guys like this video, and if you like this video, please give a big fat thumbs up, like, comment, subscribe and share, and always remember you are stronger than you believe and smarter than you think, so never give up on anything. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then peace, bye bye। एक बात तो बताना ही भूल गया, नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, थोड़ा तो सपोर्ट कर सकते हो ना यार, सब्सक्राइब करने में क्या जाता है, फ्री तो है। जोश में आ रहा है भाई।